हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे सिफ्जर रेसिपी क्यूर सिरप के बारे में। दोस्तों सिफ्जर रेसिपी क्यूर सिरप कंपनी द्वारा बनाया गया एक हर्बल प्रोडक्ट है। दोस्तों सिफ्जर रेसिपी क्यूर सिरप GMP एंड ISO सर्टिफाइड है। सिफ्जर रेसिपी क्यूर सिरप को आप निश्चिंत होकर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों अब इसके कुछ इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करते हैं। इसमें मको सब्ज़, गुले नीलोफर, बरगे कासनी, बरगे गाउजबा, गिलोए सब्ज़, तख्मे खरबूजा, तख्मे कासनी, तख्मे खातमी, तख्मे बकला, सेपिस्टन, जयपाल, ज़ाफ़रान आदि आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स को मिलाया गया है। दोस्तों अब इसके कुछ बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। दोस्तों रेसिपी क्यूर सिरप खांसी की आवृत्ति को कम करता है और आपको बेहतर महसूस कराता है। रेसिपी क्यूर सिरप आपके गले को भी आराम पहुंचाता है और जलन से राहत देता है। रेसिपी क्यूर सिरप गाढ़े बलगम को ढीला करके खांसी से राहत देता है और आपके वायु मार्ग से हवा को अंदर और बाहर जाने में आसान बनाता है। रेसिपी क्यूर सिरप इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करता है और हमारे शरीर को बैक्टीरिया, वायरस और फंगस से लड़ने में मदद करता है। रेसिपी क्यूर सिरप नाक और विंड पाइप में बलगम को पतला करता है, जिससे कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। रेसिपी क्यूर सिरप गले की जलन से राहत देती है और गले में ठंडक पहुंचाती है। रेसिपी क्यूर सिरप मुख्य रूप से ब्रोंकाइटिस, एस्थमा, श्वसन पथ के संक्रमण के कारण सीने में जमाव, सामान्य सर्दी, गले में खराश, नाक बंद होना जैसे विभिन्न प्रकार के एलर्जी के लक्षणों के इलाज में काफ़ी उपयोगी है। रेसिपी क्यूर सिरप सामान्य जुखाम, भरी हुई नाक के मामलों में आराम देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रेसिपी क्यूर सिरप श्वसन पथ से बलगम को बाहर निकालकर फेफड़ों को फिर से जीवंत करने में मदद करता है। रेसिपी क्यूर सिरप में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो अक्सर खांसी से जुड़ी श्वसन सूजन को कम करने में मदद करते हैं। रेसिपी क्यूर सिरप सूखी खांसी के लक्षणों में सुधार करता है और गले की जलन को प्रभावी ढंग से नियंत्रित करता है। दोस्तों अब इसके डोसेज के बारे में बात करते हैं। दोस्तों आप इसके 2 से 3 चम्मच हल्के गर्म पानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों वैसे तो हमने आपको रेसिपी क्यूर सिरप के बारे में सभी जानकारी देने का प्रयास किया है, फिर भी अगर आप और अधिक जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर दिखाया हुआ है, आप कॉल करके बहुत आसानी के साथ इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप उनके साथ भी बहुत आसानी के साथ शेयर कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में एम करते हैं 100 लाइक्स का, उम्मीद है आप पूरा कर देंगे। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।